हाँ तो भाई अब तो ही मैं आ गया हूँ UAZ लेकर। स्कूल में बहुत दिनों के बाद आए हूँ। अरे हिलक गई, चलो कोई बात नहीं, उतरना होगा। मुझे लगा ऐसे नहीं हिल गई, पर ये तो हिलक गई। चलो अंदर जाता हूँ, लूट भी नहीं की थी, चला आया यहाँ। अरे बोट है, बोट को मारता हूँ। अरे यार ये मुझे ही मार रहा है, बहुत जल्दी हेल्थ खा रहा है। क्या कौन सी गन है? अरे इसके पास तो एक है। मैं अरे यार बहुत वो कम हेल्थ बची है। अरे मर नहीं रहा, ये कि मुझे नहीं मार दे कहीं। लो मार ही दिया। अब बताओ ऐसे मैं करूं तो क्या करूं? जब बोट ही मार के चला जाता है तो मैं प्रो को कैसे मार पाऊंगा?